क्या हाल है? ठीक है। अच्छा, आज मैं आपको बताऊंगा कि जो होती है मैनुअल गाड़ी 1300 सीसी, 1000 सीसी, मेहरान, कैरी डब्बा, पिकअप, ठीक है। उनका मैनुअल का जो सिस्टम होता है ना, वो ऐसे होता है कि ये सामने 3 पेडल्स हैं। जो राइट तरफ से फर्स्ट वाला है वो रेस है, सेंटर वाला ब्रेक है और इस साइड वाला लेफ़्ट वाला क्लच है, ठीक है। जो लेफ़्ट साइड का फ्रंट है ये आपका क्लच है। यहाँ पे आपका सिर्फ लेफ़्ट पाँव आएगा, वो जो 2 हैं उन पे राइट पाँव आएगा, ठीक है। राइट का ये है कि आपका एक पाँव एक टाइम में या आप रेस देंगे या ब्रेक दबाएंगे, ठीक है। जितनी भी गाड़ी हैं सब के अंदर ऑटोमेटिक नहीं, मैनुअल के अंदर ऑटोमेटिक का वो अलग सिस्टम है, वो इंशाल्लाह कभी बताऊंगा। उसमें ये होता है कि उसमें आपका क्लच नहीं होता। ये मैनुअल में सिर्फ आपका एक रेस होता है, ब्रेक होता है और क्लच होता है। जो आपका पाँव है राइट वाला, जब आप रेस देंगे तो ब्रेक नहीं दबा सकेंगे, क्योंकि एक टाइम में एक चीज़ को आप मैनेज कर सकते हैं, ठीक है। इसका ये यहाँ पे चाबी स्विच है, यहाँ पे चाबी लगाएंगे, ठीक है। उसके बाद आप सबसे पहले क्लच दबा के गाड़ी को न्यूट्रल चेक करेंगे। ये इसका पीक पॉइंट है, पीक पॉइंट, सेंटर पॉइंट, इसको कहते हैं न्यूट्रल। न्यूट्रल मतलब गाड़ी गियर में नहीं है, गाड़ी फ्री है, रिलीज़ है। यहाँ पे आप गाड़ी को कोई फोर्स लगाएंगे गाड़ी आगे पीछे मूव कर सकती है। ये इसकी हैंड ब्रेक है, वो फुट ब्रेक है, ये हैंड ब्रेक है। ये आप एक टाइम में जब गाड़ी कहीं पे पार्क करते हैं, ठीक है, तो हैंड ब्रेक लगाना लाजमी होता है। गाड़ी न्यूट्रल हो और हैंड ब्रेक लगी हो ताकि गाड़ी आगे पीछे मूव ना करे, ठीक है। हर गाड़ी के अंदर 1300 सीसी से जो नीचे है 800 सीसी, उनके अंदर 4 गियर होते हैं, कैरी डब्बा, पिकअप, बुलान में। और जो मेहरान होती है और ये दूसरी GLI, XLI, टोयोटा, होंडा, सिविक, जितनी भी गाड़ियाँ हैं, ठीक है, इनके अंदर 5 गियर होते हैं, ठीक है। ये सेंटर है। सेंटर कैसे पता चलेगा आपको? ये अब राइट लेफ़्ट, मतलब जो राइट भी हो रहा है और लेफ़्ट भी हो रहा है, ये आपका सेंटर है। इसके ऊपर लिखा हुआ है, ये चेक करें, सेंटर में राइट, ये लेफ़्ट हो रहा है, मतलब ये गाड़ी आपकी न्यूट्रल है, ठीक है। सबसे पहले आप आए हैं गाड़ी में, आपने इसका स्विच ऑन किया है। स्विच ऑन करने के बाद गाड़ी स्टार्ट हो गई है। यहाँ पे जब ये तो बंद कर दिया, लेकिन ये इसका सिर्फ स्विच ऑन है, इसका सिस्टम ऑन हो गया, कंप्यूटर वगैरह ऑन हो गया, ठीक है। सबसे पहले आप इसका पहले क्लच दबाएंगे, हैंड ब्रेक चेक करेंगे। हैंड ब्रेक चेक करने के बाद आपका जो है गियर, ठीक है, ये आप देखेंगे भाई न्यूट्रल है, तो तब आपने गाड़ी की सरफ लगानी है। अगर आपकी गाड़ी न्यूट्रल नहीं है, ठीक है, और आपका जो आपने क्लच दबाया हुआ है, तो फिर भी आपकी गाड़ी स्टार्ट हो जाएगी। जब आप लेकिन कोशिश करें कि आपकी गाड़ी न्यूट्रल होनी चाहिए। न्यूट्रल मीन सेंटर में होनी चाहिए। ये लीवर है, इसका गियर लीवर है। सबसे पहले फर्स्ट ऑफ ऑल आप इसका पहला गियर लगाएंगे, यहाँ से इसको पकड़ेंगे, ठीक है, और आप लेफ़्ट करके फ्रंट पे पहला गियर, ठीक है। यहाँ से फिर आपको इसको नीचे ले आएंगे, सेंटर में लेके ये आप इसको सेंटर में ले आए हैं, लेफ़्ट ऊपर पहला गियर, नीचे दूसरा गियर, ठीक है। फिर इसको ऊपर तीसरा गियर, इधर ही सेंटर के अंदर ही, सेंटर से लेफ़्ट करके पहला गियर, ये देखें ना, सेंटर से लेफ़्ट ऊपर अप पहला गियर, डाउन दूसरा गियर। सेंटर से लेफ़्ट नहीं करना, ना राइट लेफ़्ट करना ना राइट करना है। अप पहला गियर, डाउन दूसरा गियर। सेंटर से राइट अप पांचवा गियर और डाउन रिवर्स गियर लग जाएगा। पहला गियर लगाएंगे, गाड़ी के जो RPM है, गाड़ी की स्पीड है, वो आप 30 पे, ये 20 और 40 के दरमियान 30 पे जाएंगे। जब ये अपनी पहले गियर की पीक पॉइंट होता है, जब से एक गियर की लिमिट होती है, जो सबसे ज़्यादा लिमिट होगी उस पर पहुँचेगा, तो ये ऑटोमेटिक आपसे दूसरा गियर रिसीव करेगा। तो आप इसको क्लच दबाएंगे, ठीक है, और ब्रेक पे पाँव नहीं रखेंगे आप, उधर उसको रेस एक्सीलेटर पे पाँव रखना है। इतना पाँव नहीं रखना कि जब आप मतलब गाड़ी रेस पकड़ ले। पहला गियर लगाएंगे, जैसे ही आप ऐसा से क्लच छोड़ेंगे, ठीक है, तो दूसरा जो गाड़ी का कंट्रोल होता है वो मैं आपको बाद में बताता हूँ आपने कैसे कंट्रोल करनी है। क्लच दबा छोड़ेंगे, जब इसको आहिस्ता आहिस्ता लीव करेंगे तो ये आपकी गाड़ी चलना स्टार्ट हो जाएगी ऑन रोड्स, ठीक है। फिर आप पीक पॉइंट पे जाएंगे तो ये दूसरा गियर आपसे लेना चाहेगी, फिर आपने क्लच दबाना है और साथ ही फ़ौरन दूसरा गियर, ठीक है, और इस तरह तीसरा, फिर चौथा, फिर पाँचवा,
और जब आप गाड़ी रिवर्स करना चाहें तो फिर आप रिवर्स गियर लगा लें। ये तो गाड़ी का था स्टार्ट सिस्टम और गाड़ी को ऑन ऑफ करना, ठीक है। लेकिन गाड़ी का जो सबसे मेन और बेसिक पॉइंट है वो होता है कंप्यूटर। आप एक इंसान है और आपका जो सिस्टम है, कंप्यूटर सिस्टम है, वो ऐसे है कि आपने जब आप किसी भी कंप्यूटर पे कोई काम करते हैं तो उसके साथ एक एलसीडी कनेक्ट होती है। काम आपका सारा प्रोसेसर मतलब सीपीयू कर रहा होता है, लेकिन कंट्रोल आप उसे माउस से करते हैं, लेकिन आप देख उसे एलसीडी पे रहे होते हैं भी हो क्या रहा है, ठीक है। इस तरह जो भी गाड़ी आप यूज़ करेंगे, जो भी बाइक है, साइकिल है, गाड़ी है, जो भी है, तो आप अपने माइंड को गाड़ी से कनेक्ट कर लेंगे, ठीक है। ऑन दी रोड जब आप गाड़ी पे बैठे हैं, आपका पहला काम है सीट बेल्ट लगाना, दूसरा काम है आपको गाड़ी स्टार्ट करना, इसके सारे जितने भी गेट्स वगैरह हैं, पैडल्स वगैरह हैं, वो सारा कुछ समझना। और ये नहीं है कि मैं पहला गियर लगा रहा हूँ और आपने गियरों को देखना है, आपने देखना रोड पे है, फिर आपने बॉडी को कंट्रोल करना है। गाड़ी राइट जा रही है, लेफ़्ट जा रही है, अपनी जो स्ट्रेट लाइन है गाड़ी उसमें जा रही है, ठीक है, वो आप अपने माइंड से देखेंगे। और आप आंखों से मतलब देखेंगे कि सामने कोई गाड़ी आ रही है, कोई बाइक वाला आगे क्रॉस तो नहीं कर रहा, या कोई रोड पे हो जानवर वगैरह तो नहीं आ रहा। वो चीज़ें आपने ऑलरेडी मतलब माइंड से नोट करनी है। जब वो आप ये माइंड से सिस्टम चलाएंगे ना गाड़ी को, मतलब गाड़ी चलेगी आपके हाथों से, लेकिन उनको जो इंस्ट्रक्शंस हैं वो आएंगी आपके माइंड से, दिमाग से आएंगी। जैसे दिमाग उनको हदायत देता जाएगा वो काम करते रहेंगे। फिर आप पहला गियर लगाएंगे, दूसरा लगाएंगे, पीक पॉइंट, गाड़ी राइट जा रही है, लेफ़्ट जा रही है, ठीक है, वो इससे आप कंट्रोल कर लेंगे। जब और सबसे मेन चीज़, आप नए ड्राइवर्स हैं तो आपकी जो स्पीड लिमिट है वो आपकी 60 से ऊपर नहीं जानी चाहिए, ठीक है। और इसके बाद जब भी आप गाड़ी चलाएंगे, ठीक है, तो सबसे पहले आपने सफ़र की दुआ पढ़नी है, आयतुल कुर्सी पढ़नी है, ताकि आपको कोई ऐसा वैसा मसला पेश ना आए, अल्लाह ताला आपको हादसों से महफूज रखे। अब आपको गाड़ी की समझ आ गई। जब आप इस सीट पे बैठेंगे, आप दोनों ये स्टीयरिंग है इसको कवर रखेंगे, ठीक है, गाड़ी को इससे कंट्रोल करेंगे। बाकी इसके अंदर फंक्शंस हैं, ये है इसके मतलब जो इसकी फ्रंट स्क्रीन है वहाँ पे वाटर का ऑप्शन है, वेपर्स का ऑप्शन है, वो जो उस तरफ है वो आपके लाइट्स हैं, हाई लाइट्स है, लो लाइट्स है, राइट लेफ़्ट इशारे हैं, ठीक है। ये इसका मतलब एसी सिस्टम है, ये ब्लोअर सिस्टम है, ये एसी ऑन ऑफ है, ये इस तरफ जाएंगे हीटर है, ये इस तरफ जाएंगे तो कूलिंग है। ये है कि मतलब फ्रंट पे बैठे हैं, सामने आपको हवा लगेगी, ये बिल्कुल आपको सामने भी लगेगी और नीचे पाँव पे भी लगेगी, पाँव पे नीचे, और ये वाला सिर्फ पाँव पे लगेगी, ये सामने स्क्रीन पे लगेगी, और ये वाली बैक शीशे पे आपकी एयर लगेगी, ताकि आपके कोई फॉग वगैरह ना आ सके। ये है आपका आज का मेनू सिस्टम। जो होता है क्या कहते हैं ऑटो सिस्टम, उसमें सिर्फ आपका एक पेडल होता है, उसमें लाइव मतलब आप यूज़ कर सकते हैं सिर्फ D1 D2, उसमें सिर्फ आपका एक गियर होता है। आप गाड़ी को एक गियर पे मतलब एक ऑप्शन पे रखेंगे तो वो ऑटोमेटिक, बाकी सारे ऑप्शन वो खुद जितने भी गियर हैं वो खुद ऑटोमेटिक अप डाउन करते रहेगा। अगर आप उसके ब्रेक लगाएंगे तो वो गियर डाउन कर देगी, खुद ही कर देगी ऑटोमेटिक जो है। जब आप उसको रेस देंगे तो वो गियर ऑटोमेटिक से मतलब 1 है तो 2 पे आ जाएगी, 1 से 2, 2 से 3, 3 से 4, इस तरह वो आप गाड़ी वो ड्राइव कर सकते हैं। लेकिन वो इससे बहुत ईजी है। बेसिक चीज़ है कंट्रोल, ठीक है। आप गियर लगाना सीख गए हैं, ठीक है, आप सीट पे बैठ गए हैं, आपको गियर ब्रेक पैडल आपको पता है भाई एक टाइम में आपको पैडल कौन सा पैडल यूज़ करना है। अगर आप रेस दे रहे हैं तो ब्रेक नहीं लगा सकते, क्योंकि आप अगर फ़र्ज़ करें खाना खा रहे हैं तो यकदम खाना ही खाएंगे, तो ये नहीं है कि आप मतलब खाना भी खा रहे हैं और आगे गले से खाना आपने खाना बंद किया हुआ है, मतलब आप रेस भी दे रहे हैं और ब्रेक भी दबाई हुई है, ये आप फिर नहीं कर सकते। आप या रेस देंगे या ब्रेक दबाएंगे। जब जो कोई चीज़ सामने आ रही है रेस ऑटोमेटिक आप छोड़ देंगे, गाड़ी को ऐसा हो जाएगी, फिर आपने ब्रेक दबानी है। इसी तरह क्लच जो है, क्लच आपके अल्लाह न करे रोड पे कोई चीज़ सामने आ जाती है तो आप गाड़ी को बिल्कुल क्लच छोड़ के और इसको गियर में डाल के गाड़ी ऑटोमेटिक आपकी खुद ही स्पीड जो है ना वो डाउन कर देगी। ये हैंड ब्रेक है, इसको आप जब भी गाड़ी पार्क करेंगे इसको आपने अप करना बहुत लाजिम है, वरना ये ऊंचाई में खड़ी है तो ये इसके चलने का ख़तरा हो सकता है। बहरहाल गाड़ी जो भी आप खड़ी करेंगे तो आपने न्यूट्रल करके खड़ी करनी है। और जितनी भी हैवी गाड़ियाँ हैं, चाहे वीगोज़ हैं, V8s हैं, लैंड क्रूज़र हैं, ठीक है, ऑटोमेटिक हैं, मैनुअल हैं, सबका मेथड एक ही है, सबको आपने कंट्रोल एक ही तरीके से करना है।
और इनके अंदर जो कैमराज वगैरह लगे होते हैं वो आपके अपनी सिक्योरिटी सिस्टम के लगते हैं। ये अब रिवर्स गियर पे कैमरा आएगा, ये देखें ये गए मतलब गाड़ी कहाँ खड़ी है। अच्छा, ये रिवर्स पे ये है ये पीछे दीवार है तो दीवार से थोड़ा गाड़ी फासले पे है। जैसे ये दीवार के ऊपर जाएगी तो पहली लाइन मतलब पहला वार्निंग आ जाएगी गाड़ी करीब है, दूसरी आ जाएगी गाड़ी थोड़ी और करीब है, तीसरी आ जाएगी कि गाड़ी बिल्कुल टच होने वाली है। ये लास्ट वार्निंग है, इससे आगे आप गाड़ी को पीछे नहीं कर सकते वरना आपकी गाड़ी पीछे लग सकती है। ठीक है, बाकी कोई मालूमात चाहिए हो तो मज़ीद मुझसे आप पूछ सकते हैं। बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफ़िज़।